Good morning friends, welcome back to our channel. As we know, we have started our chapter number 4, that is about quadratic equations. Today we are going to start lecture number 5, that is about exercise 4.4. Friends, what to do in this exercise? In the previous lecture we have discussed variety of methods to solve quadratic equations. First of all, we have talked about middle term splitting method. Second one, we have talked completing square method. Right now we have another type of method to solve quadratic equations, and that is known as quadratic equations. Quadratic formula. So friends, what is quadratic formula? First we would like to talk about this, and later on we will try to solve this example by quadratic formula. Okay, so first we will talk about quadratic formula. What is that quadratic formula? So friends, remember, quadratic formula always known as d equal to b square minus 4ac. D equal to b square minus 4ac. What is d? D is called discriminant. D is known as discriminant, and d for discriminant, remember it. And the formula is d equal to b square minus 4ac. Okay. Now friends, we have questioned this: what is b, what is a, and what is c. So as we know, the standard form of quadratic equation, that is ax square plus bx plus c equal to 0. We know that this is the standard form of quadratic equations. So we have to take the value of b, a, c. It means a, b, c, the value of this formula will be taken from our given quadratic equations. Okay, so we will use a, b, and c, this value, and applying these equations, and we will solve this example, and we will get the value of d. And friends, remember, what we can say about the roots of given quadratic equations? So just by seeing the value of d, we have to define that what are the roots and what are the nature of roots of quadratic equations. So I would like to tell you one thing, that what we can say about the value of d. Whenever we will find this value of d, and we will have some value d equal to something, we will get here. So just by seeing the value of d, what we can say about the nature of roots of given quadratic equations. So remember, suppose by this formula we get d greater than 0. It means whatever value, suppose we are getting phi, if we solve this and we get d equal to phi. So what is phi? We know this is greater than 0, right? So if we get the value of discriminant, it means d greater than 0, then we can say the roots of given quadratic equation must be real and unequal. But friends, remember this, because many times this is asked in MCQs type questions, in board examinations, in one marks questions. So just we have to find the d, and from the value of d we have to identify the nature of roots of quadratic equations. So whenever we find delta greater than 0, it means sometimes discriminant also denoted by delta. So sometimes I speak delta, so you have to consider d. Okay, so if we get d greater than 0, the value of nature of roots of quadratic equation must be real and unequal. Second option will be, suppose we are getting d equal to 0. If d equal to 0, then what we can say? Real and equal. Friend, iska matlab ye hua ki aapko pata hai ki ye quadratic equation hai. तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के पास मैक्सिमम दो जीरो होते हैं, एटमोस्ट दो टू जीरो होते हैं. जैसे लीनियर के पास मैक्सिमम एक होता है, क्वाड्रेटिक के पास दो होता है, क्यूबिक के पास तीन होता है. अगर चार पावर वाली कोई पॉलिनोमियल में अगर दे दूँ आपको, तो अगर पूछा जाए कि हाउ मेनी रूट्स आर हैविंग दिस इक्वेशन, देन वी विल से इफ वी हैव फोर पावर पॉलिनोमियल, देन वी विल हैव इट हैव मैक्सिमम फोर जीरोस. So we are talking about quadratic equations, and it has maximum two power. It means it has maximum two zero. Okay, and both will be equal and real if we are getting d equal to 0.
And third option will be if d less than 0. By this method, if we get the value of delta, either you can say d, if less than 0, then we will say it has no real roots. Friends, remember this. This very important for this. Whenever we are going to start this, to solve these quadratic equations, these things will be very important for us and essential to know that what we can say when d greater than 0, then it will be real and unequal roots for quadratic equation. Agar aapko d equal to 0 milta hai, to aap direct keh sakte ho ki given quadratic equation ke paas real and equal roots honge. Matlab do to milne wala hai kyunki quadratic hai, dono equal honge. Jab aapko d equal to 0 mile tab. Agar less than 0 mil raha hai, to hum aaram se keh sakte hai ki given quadratic equation has no real roots. And friends, whenever if you are getting d less than 0, so no need to go further. आगे की कैलकुलेशन करने की जरूरत ही नहीं है इस इक्वेशन में, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में, बिकॉज इसके पास रियल रूट्स होने ही वाले नहीं है. तो अगर d लेस देन 0 मिल जाता है तो आगे कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है. लास्ट में हम लिख देंगे कि d लेस देन 0, सो गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन हैज नो रियल रूट्स. ओके ओके फ्रेंड्स, सो आई होप यू गॉट दिस टॉपिक एंड नाउ वी आर गोइंग टू सॉल्व दैट क्वाड्रेटिक इक्वेशंस. ओके, सो हाउ टू फाइंड दिस. Now check this. Our equations is this, this quadratic equation 2x square minus 3x plus 5 equal to 0, and solve these equations by quadratic formula. So we know that what is quadratic formula. This is d equal to b square minus 4ac. Okay. Now define the value of a, b and c from the given quadratic equations. So what is the value of a? Value of a, it means coefficient of x square, and the coefficient of x square is 2. So a equal to 2. What is b? It means coefficient of x with sign, that will be minus 3. Friends, यहाँ पे याद रखना, अगर आप abc की वैल्यू निकाल रहे हो ना, तो आपको साइन के साथ उठाना है वहां से, साइन को छोड़नी नहीं है. जैसे कि x का कोफिशियंट 3 है, लेकिन 3 को आपको माइनस के साथ वहां से लेना है, तो ये माइनस 3 बनेगा. तो b की वैल्यू है माइनस 3, और c आपको साफ साफ दिख रहा है कि वो 5 है. ठीक है, तो c इक्वल टू 5. ओके, तो फर्स्ट वी विल फाइंड द वैल्यू ऑफ d. सबसे पहले d फाइंड कर देंगे. अगर ग्रेटर देन 0 आएगा तो हम आगे जाएंगे, इक्वल टू 0 आएगा तो आगे जाएंगे, अगर लेस देन 0 आया तो आगे नहीं जाएंगे, बिकॉज उसके पास रियल रूट्स नहीं होंगे. तो पहले d चेक कर लेते हैं कि d का आंसर क्या आ रहा है. चलिए, d इक्वल टू b स्क्वायर, मतलब माइनस 3 का स्क्वायर. आर यू गेटिंग दिस? बिल्कुल सही है, b की वैल्यू माइनस 3 है, और फॉर्मूला के अकॉर्डिंग आपको स्क्वायर करना था, तो इट विल बी माइनस 3 होल स्क्वायर. ओके, सो नाउ 4, व्हाट इज द a? दिस इज 2, एंड c दिस इज 5. ओके, स्क्वायर दिस, दिस विल बी माइनस 3 होल स्क्वायर, दैट विल बी 9. ओके, एंड नाउ मल्टीप्लाई दिस, 5 टू 10, 10 फोर 40, माइनस 40. अब पता चल रहा होगा कि d क्या आएगा, माइनस 31 आया फ्रेंड्स. ये देखिए कितना अच्छा हुआ, नहीं, d लेस देन 0 आ गया, क्योंकि आगे जाना ही नहीं है. d लेस देन 0, लुक एट हियर, माइनस 31 इज लेस देन 0, सो वी कैन से, लुक एट हियर, वेन एवर वी आर गेटिंग d लेस देन 0, इट मीन्स गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन हैज नो रियल रूट्स. सो वी विल राइट हियर, गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन हैज नो रियल रूट्स. बस इतना लिख के आपको इसको छोड़ देना है, ये आपका इक्वेशन सॉल्व सॉल्यूशन हो गया, क्योंकि ये जो सॉल्यूशन था वो ये एग्जांपल का था, राइट. सो व्हेन एवर वी आर गेटिंग डी लेस देन 0, सो इट मींस इट हैज नो रियल रूट्स, सो नो नीड टू गो फर्दर. ओके ओके फ्रेंड्स, लुक एट दी अनदर क्वेश्चंस हियर. 3x square minus 4 root 3x plus 4 equal to 0. Solve this quadratic equation by quadratic formula. Okay? So let me start d equal to b square minus 4ac. सबसे पहले हमें तो इसके वैल्यू फाइंड करनी है, क्योंकि d की वैल्यू से हमारे तीन ऑप्शंस हैं, greater than 0, equal to 0 and less than 0. तो पहले हमें वेरीफाई करना है कि what is the value of d, and later on we will try to solve the, later on we will find the roots of given quadratic equations. Okay? So d, what is the b from these equations? अब तो आ गया होगा, डायरेक्ट बता दीजिए, माइनस 4 रूट 3 स्क्वायर लिख दूं, सही है, ये रहा ना b, कोफिशियंट ऑफ x, राइट.
minus 4, what is a? Coefficient of x square, this is 3, right? So this will be 3, and what is the value of c? This is a constant term, right? We will write 4 only. Okay, now simplify this. Minus 4 square, that will be 16. Root 3 square, it means 3 only, right? And this is 16 into 3. This is 48, this is also 48. And 48 minus 48, that is 0. Friends, look at here. The value of d being equal to 0. So what we can say, the nature of roots of given quadratic equation, this one, it means real and equal roots. मतलब रूट्स तो है, अब हमें उसको फाइंड करने पड़ेंगे. तो अब रूट्स क्या है, तो यहाँ पे मैंने लिखा है, देख लीजिए. रूट्स फाइंड करने के लिए आपको ये फॉर्मूला यूज करना है. क्या है फॉर्मूला? x इक्वल टू माइनस बी प्लस और माइनस, एक बार प्लस लेना है, एक बार माइनस लेना है, क्योंकि हमारे हमें दो रूट्स मिलेंगे इसमें, राइट? तो एक बार प्लस लेकर करेंगे तो एक रूट्स मिलेगा, एक बार माइनस लिखकर करेंगे दूसरा रूट्स मिलेगा, राइट? प्लस और माइनस रूट डी बाय 2a. इसमें भी आपको देखो b की वैल्यू आपको इक्वेशन में से मिलेगी, जहाँ पे जो वैल्यू आपने यहाँ यूज की थी. d की वैल्यू आपने अभी भी फाइंड किया जो जीरो आई हुई है, और टू कांस्टेंट वैल्यू है, और a की वैल्यू भी हमें इक्वेशन में से मिल जाएगी. सो फ्रॉम दिस फॉर्मूला वी विल फाइंड द गिवन रूट्स, दे आर इक्वल. ओके, सो लेट्स वी फाइंड हियर. चलिए यहाँ फाइंड कर लेते हैं. माइनस बी प्लस और माइनस रूट डी बाई टू ए. देखिए फ्रेंड्स, इस इक्वेशन में बी की वैल्यू क्या मिलेगी आपको? एक तो फॉर्मूला का माइनस है, याद रखिए बी के आगे एक ओरिजिनल फॉर्मूला का माइनस है, और एक बी के साथ भी माइनस चल रहा है, वो भी ध्यान रखना. माइनस फोर रूट थ्री, ओके, प्लस और माइनस रूट जीरो. कहाँ से जीरो आया? तो यहाँ से आया, क्योंकि हमने पहले डी जीरो डी फाइंड किया है और डी की वैल्यू जीरो आई है. बस वो जीरो रख देंगे वहाँ पे, जीरो का कोई वैल्यू नहीं है, दैट वी नो. टू ए की वैल्यू कितनी मिलेगी? थ्री. ओके, अब यहाँ पे इसको हटा देंगे, जीरो तो है ही नहीं, तो माइनस माइनस प्लस फोर रूट थ्री बाई सिक्स एक्स, राइट? थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे ना, तो वी विल गेट, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, आई होप यू गॉट इट, टू रूट थ्री बाई थ्री. क्या मैंने ये सही है? टू टू सा फोर होगा, फोर की जगह पे टू इंटू टू, सिक्स की जगह पे थ्री इंटू टू, टू टू कैंसिल हो गया, तो टू रूट थ्री बाई थ्री. ये आपको एक मिल गया रूट्स. लेकिन यहाँ पे क्या कहा है मैंने, डी इक्वल टू जीरो जब मिलेगा तब इसके पास रियल एंड इक्वल होंगे. रियल तो है, रियल सेट में रेशनल और इरेशनल दोनों आते हैं. ये इरेशनल नंबर है, लेकिन आएगा तो रियल नंबर के सेट में, तो रियल तो है और इक्वल बोला है. तो क्वाड्रेटिक के पास दो रूट्स होते हैं फ्रेंड्स, राइट? तो दूसरा भी क्या होगा, इक्वल बोला है तो दूसरा रूट्स भी आपको क्या मिलेगा, टू रूट थ्री बाई थ्री, राइट? दिस इज ऑल्सो, सपोज आई राइट वाई, ओके, अल्फा बीटा लिख देते हैं, दिस इज अल्फा एंड दिस इज बीटा, सो दैट विल बी सिंपल. ओके, so whenever we will have d equal to 0, it means given quadratic equation have real and equal roots. तो एक बार आपको roots find कर देना, x equal to minus b plus or minus root delta, I mean root d by 2a, उसमें value रख दीजिए, you will get the value of x. और दूसरा भी सेम जीरो होगा, क्योंकि कंडीशन में कहा हुआ है कि रियल एंड इक्वल मिलेंगे, तो दूसरा भी रूट्स आपका क्या मिलेगा, टू रूट थ्री बाय थ्री. ओके, नाउ लुक एट द अनदर क्वेश्चंस, क्वेश्चन नंबर टू, उसको भी फाइंड कर लेते हैं. वो क्या कह रहा है, ये हटा देता हूँ, आई होप यू आर गेटिंग इट, ये भी हटा देता हूँ, ठीक है. अब हम ये क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, टू एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स एक्स प्लस थ्री, ठीक है. इस क्वेश्चन पे आ जाइए, सेकंड वाला, पहला वाला हो गया, टू एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स एक्स प्लस थ्री, वापस हम डिफाइन करेंगे उसमें, बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी. बी की वैल्यू फटाफट बोल दीजिए, माइनस सिक्स का स्क्वायर, अब आपको आ गया है, फोर ए कितना है, टू है, सी कितना है, थ्री है. फटाफट समझ में आ रहा है ना, इट्स वेरी सिंपल. देखिए माइनस सिक्स का स्क्वायर 36 हो गया, इसका मल्टीप्लाई होगा, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स फोर जा 24, सही है ना,
36 माइनस 24 कितना होगा 12 यस डी इक्वल टू 12 एंड इट इज ग्रेटर देन 0 क्या मिला फ्रेंड्स ग्रेटर देन 0 और ग्रेटर देन 0 होता है तो क्या होता है रूट्स रियल होते हैं लेकिन और अनइक्वल भी होते हैं तब आपको इसमें दोनों फाइंड करने पड़ेंगे जब ही प्रीवियस वाले एग्जांपल में हमें डी इक्वल टू 0 मिला था तो हमने दोनों रूट्स को इक्वल लिख दिया था क्योंकि इक्वल ही होता है लेकिन ग्रेटर देन 0 होगा तो आपको दोनों अलग अलग मिलेंगे मतलब डिस्टिंक्ट मिलने वाले हैं ओके तो लेट्स बी फाइन ठीक है एक्स इक्वल टू माइनस बी प्लस और माइनस रूट डी बाई टू ए ओके रख दीजिए वैल्यू यहाँ पे बी की वैल्यू कितनी होगी ये रही वहाँ से उठाओ या यहाँ से लिख दो दैट विल बी माइनस सिक्स प्लस और माइनस डी कितना है 12 उसको रूट में डाल दो 2 ए की वैल्यू कितनी है 2 है ठीक है अब देखिए माइनस माइनस प्लस 6 बनेगा ये और एक बार प्लस रूट 12 लिखेंगे एक बार माइनस लिखेंगे क्योंकि हमें दो रूट्स फाइंड करेंगे दोनों अनइक्वल मिलने वाले हैं और मैंने पहले भी कहा था कि आपको एक बार प्लस लिखना है एक बार माइनस लिखना है ठीक है तो यहाँ पे मैं प्लस रूट 12 लिख देता हूँ और बाय 4 लिखता हूँ दिस इज एक रूट्स को अल्फा कह देता हूँ दूसरा मुझे मिलेगा यहाँ पर लिख देता हूँ बीटा इक्वल टू 6 माइनस रूट 12 बाय 4 फ्रेंड्स एक प्लस रूट 12 वाला ये रहा और माइनस रूट 12 वाला ये रहा इसको सॉल्व करते हैं अल्फा इक्वल टू 6 अब 12 में क्या होता है 4 3 सा बनता है ना 4 का रूट निकाल दो 2 है ना तो ये बनेगा 2 रूट 3 बाय 4 सिंपल है आएगा आपको और 4 से दोनों को कट कर दो 6 बाय 4 बनेगा उसमें क्या बनेगा देखिए ऐसे लिख सकते हैं 6 बाय 4 प्लस 2 रूट 3 बाय 4 लिख सकते हैं कि नहीं ओके सो जगह बहुत कम पड़ रही है फ्रेंड्स इसको हटा देता हूँ जरूरत नहीं है हाँ यहाँ पे सॉल्व करते हैं ठीक है 6 बाई 4 में से क्या मिलेगा 3 बाई 2 है ना और इसमें से मिलेगा रूट 3 बाई 2 देखना कहाँ से लाया मैं यहाँ से लाया हूँ ये रहा इसको बीच में मुझे जगह चाहिए है ना यहाँ से उठाया इसको 6 बाई 4 में से बन गया 3 बाई 2 कैसे तो 3 टू जा एंड 2 टू जा 2 टू कैंसिल हो गया तो 3 बाई 2 और इसमें से 2 टू जा 4 रूट 3 बाई 2 तो फाइनल ये क्या बना 3 रूट 3 बाई 2 एक अल्फा एक रूट आपका ये होगा जो मैंने प्लस रूट 12 करके निकाला है अब आपको एक माइनस वाला बाकी है अभी कहीं जाना नहीं है उसको सॉल्व करते हैं तो उसका क्या होगा बीटा इक्वल टू इसको भी लिख देता हूँ 6 बाई 4 माइनस रूट 12 को मैं लिख देता हूँ 2 रूट 3 है ना 4 3 जहाँ आपको आता है मुझे ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं यू आर वेरी मैच्योर है ना नाइन्थ में बहुत पढ़ाई है 6 बाई 4 को 3 बाई 2 लिख देता हूँ इट्स वेरी सिंपल है ना और ये बनेगा रूट 3 बाई 2 ये भी आपको समझ में आ रहा है आई होप राइट तो फाइनल ये बनेगा 3 माइनस रूट 3 बाय 2 दिस इज द वैल्यू ऑफ बीटा ओके देखिए डी की वैल्यू मुझे ग्रेटर देन 0 मिली थी राइट ग्रेटर देन 0 होगी तो उसके पास रियल एंड अनइक्वल रूट्स होंगे ओके तो अनइक्वल रूट्स में आपको फॉर्मूला के पहले डी की वैल्यू फाइंड करनी है डी अगर ग्रेटर देन 0 आ गया तो आपको फिर ये फॉर्मूला पकड़ना है उसमें प्लस और माइनस रूट डेल्टा ये रहा देखिए पहला लिखा तो एक बार प्लस रूट 12 करके निकाला तो अल्फा मिला मुझे ये 3 रूट 3 बाई 2 अब अल्फा बीटा क्या है टेंशन मत लेना अल्फा एंड बीटा आर टू जीरोस उसको बोल दिया मैंने नाम दिया है तो अल्फा 3 रूट 3 बाई 2 एक जब मैंने प्लस रूट 12 लिया था तब और माइनस रूट 12 ले लूँ मैं बीटा में तो उसका आंसर मिलेगा मुझे 3 माइनस रूट 3 बाई 2 जिस इसको मैं बीटा कहूँगा तो फ्रेंड्स तीनों कंडीशन हमने यहाँ डिस्कस कर ली है जब डी लेस देन 0 होगा तब तो आगे कैलकुलेशन होगी ही नहीं आपको लिख देना इट हैज़ नो रियल रूट्स डी इक्वल टू 0 मिलता है तो आपको दो इक्वल रूट्स फाइंड करके दे देने हैं और जब ग्रेटर देन 0 आएगा तब आपको थोड़ी सी लंबी मेथड करनी है और इसमें आपको दो डिफरेंट रूट्स मिलेंगे ओके आई होप यू गॉट इट ओके थैंक यू